क्या तुमने कभी सोचा है हमें उबासी क्यों आता है? तो देखो, मान लो कोई तुम्हें 24 घंटे काम करवाए, 24 घंटे मेहनत करवाए, तो तुम बुरी तरह से थक जाओगे। मेरा बात अलग है, मैं आराम करके भी थक जाता हूँ। पर देखो, रियलिटी में ऐसा नहीं है। हम हमेशा शरीर को टाइम टाइम पर आराम करने देते हैं, शरीर को रेस्ट मिल जाता है। पर हमारा दिमाग कभी रेस्ट नहीं करता। 24 घंटे साल के 365 दिन काम करता रहता है। अब क्योंकि हमारा दिमाग इतना काम करता है तो वो गर्म हो जाता है और दिमाग को ठंडा करने के लिए हमें उबासी आती है। जैसे ही हम अपना मुंह खोलते हैं तो दिमाग तक जाने वाली खून की नसें चौड़ी हो जाती है, जिससे ज्यादा खून दिमाग तक जाता है। उबासी लेते वक्त हम बाहर की ठंडी हवा अंदर लेते हैं, उससे हमारे दिमाग तक जाने वाली खून थोड़ा ठंडा हो जाता है और फिर आखिर में हम मुंह से गर्म हवा बाहर निकाल देते हैं। आजकल हमारा चैनल डाउनफॉल में चल रहा है, कृपया करके आपका सपोर्ट और प्यार दिखाइएगा। और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब और लाइक करें और हमारे साथ बने रहें।